भैया सब्जी दोस्तों बनाएंगे। बहुत ही सब्जी फनी वीडियो है, खत्म हो देखो। गया, फ्रिज खाली है, ओ भाई। अब कैसे करे भैया? तो बाजार चले। वो भाई देखो बाजार गुपचुप। भैया बाजार मेरे जाना भैया है के लिए मेंढक गुपचुप को भाई, देना तो। देखो। मिर्ची मत डालना टर, मैं ज्यादा तीखा नहीं खाता। ये हो गया आपका गुपचुप तैयार। टर, इतने सारे गुपचुप मेरे लिए। कौन सा सब्जी ले? यहाँ तो बहुत सारे टमाटर है, कौन सा वाला ओ लोगे? भाई। हाँ कहाँ चले गए? ये वाला टमाटर। भैया वो ठंड आ रही है, जल्दी से अपने लिए स्वेटर ले लो। ये वाले स्वेटर को बोल रहे हैं भैया। ये लो मेढक के लिए स्वेटर। लाल वाला स्वेटर। लेकिन ये तुम्हारे भैया नहीं है, हाँ क्यों? क्योंकि ये किसी को सब्सक्राइब करने नहीं बोलते हैं। सभी लोग तो सब्सक्राइब वैसे भी सब्सक्राइब कर दो।